सो हेलो गाइस, दिस इज़ मी अरमान और आज हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं हमारे न्यू ऑक्टोपैड दैट इज़ एम स्टूडियो का MSP30 Pro। ये जो ऑक्टोपैड था इसकी मैंने बहुत रिसर्च करी। बजट वाइज इतना सही ऑक्टोपैड है और इसके फीचर्स इतने अच्छे लगे मुझे। मैंने रिव्यूज़ देखा और बजाने के बाद तो मज़ा ही आ गया। आज मैं इसकी अनबॉक्सिंग करूँगा आपके सामने कि इसमें क्या क्या था। तो एम स्टूडियो जो ऑक्टोपैड है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ऑक्टोपैड मतलब ये एक पैड्स है जिसके अंदर परकशंस के अलग अलग टोन्स होते हैं। जैसे इसमें तबला है, डुग्गी है, मंजीरा है, चिमटा है, पकावत, ढोल, शंख, ड्रम्स और भी बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक वॉइसेस हैं। और सबसे ख़ास बात इस ऑक्टोपैड की कि इस ऑक्टोपैड में ब्लूटूथ है जिससे आप अपने मोबाइल फ़ोन को कनेक्ट करके प्रैक्टिस कर सकते हैं। और ये ऑक्टोपैड मिडी का भी काम करता है। अगर आप प्रोडक्शन करते हैं तो आप प्लगइन के थ्रू इस ऑक्टोपैड को प्ले कर सकते हैं और प्रोड्यूस कर सकते हैं अपने सॉन्ग को एक अच्छे लेवल पे। आइए हम देखते हैं इस ऑक्टोपैड में क्या क्या है। गाइस, ये रहा हमारा एम स्टूडियो MSP30 Pro ऑक्टोपैड जो कि ब्लैक में बहुत ही खूबसूरत दिखता है। आप देख सकते हैं इसके अलग अलग पैचेस हैं। हमारा ड्रम साउंड कुछ इस तरीके से करता है इसमें। ये हो गया हमारा ड्रम्स। ये रहा हमारा ड्रम्स के साथ कॉन्गो। आगे हम देखते हैं और कुछ पैचेस। डफ किट, तो ये था आपका डफ और बहुत सारे पैचेस है गाइस इसमें। ये मेरे को बहुत अच्छा लगता है इसका जो भांगड़ा वाला पैच है। और भी बहुत सारे किट हैं। एकॉस्टिक ड्रम्स, अच्छा इस ऑक्टोपैड की एक और खासियत। गाइस, इसमें कुछ कुछ सैंपल्स दिए हुए हैं, इसको आप प्ले करेंगे। कुछ सैंपल्स ऐसे हैं गाइस इसमें कि जिसको अगर आप प्ले करेंगे तो एक प्रॉपर एक बीट जो है प्ले होगी और उसके बेस पे आप और उस पे इम्प्रोवाइज कर सकते हैं। और भी हम आगे आने वाले हमारे वीडियोस में आपके साथ आगे और भी शेयर करेंगे। तब तक के लिए बने रहिए।